ताजा साथी, न्यूजला, करा बेल कैद झाली आहे उल्हासनगर पोलिसांनी अज्ञात चोरट्यांविरुद्ध गुन्हा दाखल केला असून शोध सुरू आहे उल्हासनगर कॅम्प क्रमांक दोन मध्ये असलेले गजानन मार्केट हे वाजवी दरात चांगल्या कपड्यांसाठी ओळखलं जात दिनेश जग्यासी यांचे मार्केटमध्ये मा कपड्यांचं दुकान आहे रोजप्रमाणे रविवारी ते दुकान बंद करून घरी गेले सकाळी ते दुकान उघडण्यासाठी आले असता त्यांना दुकानाचं कुलूप तुटलेलं दिसलं आणि कॅश काउंटर मधून एकोण सत्तर हजार रुपयांची रोकड चोरीला गेलेली दिनेश जग्यासी यांनी सांगितलं रात्री साडेबाराच्या सुमारास चोरट्याने दुकानाचं कुलूप तोडून आत प्रवेश केला आणि व्यापाऱ्यांना देण्यासाठी मध्ये ठेवलेले पैसे चोरून नेल्याचं सीसीटीव्ही मध्ये स्पष्ट दिसत नाम मेरा नाम है दिनेश जग्या है। मेरा मार्केट में शॉप है गजान मार्केट के बाजू में भीषम प्लाजा नाम करके एक बिल्डिंग है वहाँ पर शॉप है करीबन रात को कल साढ़े बारह बजे कुछ सी सी टी कैमरा में हमने चेक किया था तो साढ़े बारह बजे कोई बंदा आ रहा है हमारे दुकान के दो तो ताले तोड़ रहे उसके बाद में अंदर घुस के हमारे गले से गला तोड़ के कैश निकाला है मैंने रोज का सेल का कैश जमा किया था मैंने व्यापारी को देना था आज मुझे लेकिन वो आज मैंने घटना देखी सवेरे मॉर्निंग में आया तो ऐसा लगा मुझे भाई सामने कैश पड़ी नहीं है और लॉक टूटा हुआ है गले का सर, कितने पुलिस। क्या और पुलिस में की है? हाँ पुलिस में भी मैंने शिकायत की है वो भी सहयोग दे रहे हैं पंचनामा किया है आके सब टोटली उन्होंने देखा है वीडियो वीडियो निकाला है सब अभी आगे चल के देखो अभी कैसा पुलिस भी हमारे साथ है कि देखो कितने हज़ार की चोरी हुई है अपना करीबन पैंसठ या सत्तर हजार के करीबन चोरी हुई है और आगे चल के मैं ये विनती करता हूँ मार्केट वालों के व्यापारी को भाई आगे चल के कोई भी दुकानदार अपने दुकान के अंदर गले में कैश न रखे क्योंकि ये घटना मेरे से हुई है आगे चल के आपसे भी हो सकती है पुलिस ने घटना स्थली पहुँचु पंचनामा के सीसीटीवी आधार चो चोरटा शोध सुरू है आकाश साने स्वान मीडिया उलासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन ला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा